In this video, we are going to start a new chapter, Magnetism and Matter. As you may see here, this is a small bar magnet. Now, the word magnet is derived from the name of an island in Greece called Magnesia, where magnetic ore deposits were found nearly 600 BC. The directional property of magnets was also known since ancient times. Magnetic needles were used for navigation on ships. We all know about compass needle. This is a small compass needle. It points in north-south direction. If no any magnet is nearby. Now suppose I bring a magnet, a small bar magnet near it, it deflects. See like this. But a freely suspended small bar magnet orients itself in north-south direction because Earth also behaves as a magnet. तो शिप्स में डायरेक्शन फाइंड आउट करने के लिए हम कंपास नीडल का यूज़ करते हैं. नाउ इस प्रॉपर्टीज ऑफ ए बार मैग्नेट. एज यू मे सी हियर दिस इन दिस डायग्राम, दिस इज ए स्मॉल बार मैग्नेट. व्हेन इट इज़ सस्पेंडेड फ्रीली इट ओरिएंट्स इटसेल्फ इन दी नॉर्थ साउथ डायरेक्शन. जब किसी छोटे बार मैग्नेट को हम इस तरह से ऐसे एक थ्रेड से ऐसे सस्पेंड करते हैं तो ये अपने को नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अलाइन कर लेता है. सो ए फ्रीली सस्पेंडेड बार मैग्नेट पॉइंट्स टुवर्ड्स नॉर्थ साउथ डायरेक्शन बिकॉज अर्थ बिहेव्स एज ए मैग्नेट विद द मैग्नेटिक फील्ड पॉइंटिंग फ्रॉम द साउथ टू द नॉर्थ. ये स्मॉल कंपास नीडल it orients itself in the north south direction. Why? Because here is magnetic field due to earth's magnetism and its direction of field lines is from south pole to north pole. Now like poles of two bar magnets repels and opposite poles attract each other. Suppose these are two small bar magnets. Then if you place them like this so that their north pole are facing, इनके north pole एक दूसरे के सामने हैं, then they will repel each other. Here is repulsion. Similarly here if south poles are like this, so they will also repel each other. But opposite poles of two magnets attract each other. So north pole and south pole of two magnets attract each other. Now if we break a bar magnet into two halves, then each piece is a magnet, so we cannot isolate north pole and south pole. See, this is a bar magnet. Now if we break it into two equal parts, then each piece is a magnet again. Now if you break this further, then here are each small piece is a magnet again. So we cannot separate north pole or south pole like this. This is not possible for a magnet. Now we know that plus Q and minus Q charge can exist separately. So isolated charge exists, but isolated magnetic poles cannot exist. If you further break these, then even a small particle will also be a magnet. We know that a current carrying loop also behaves as a magnet. So see how north pole and south pole cannot be separated. Why north pole and south pole cannot be separated? Suppose this is a current carrying loop and this is an observer. He is seeing this loop from this side. So current is clockwise, so this will
बिहेव एज ए साउथ पोल, दिस इज साउथ पोल एंड सो फील्ड लाइन्स आर इंटरिंग फ्रॉम हेयर. नाउ इफ सेम ऑब्जर्वर सीज दिस फ्रॉम दिस साइड, सो करेंट इज एंटी क्लॉक वाइज फ्रॉम दिस साइड. सपोज यू आर रोटेटिंग ऐसे लाइक दिस, लाइक दिस. सो फ्रॉम अपर साइड दिस इज क्लॉक वाइज. सो इफ यू सी फ्रॉम द अदर साइड दिस विल बी एंटी क्लॉक वाइज. सो दिस इन बिहेव्स एज ए नॉर्थ पोल. सो दिस इज द रीजन वाई नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल कैन नॉट बी सेपरेटेड. नाउ मैग्नेट्स आर मेड आउट ऑफ आयरन एंड इट्स एलॉयज. नाउ सपोज दीज आर टू बार मैग्नेट्स एंड वी ब्रिंग सम आयरन फिलिंग्स क्लोज टू इट. सो यू मे सी हेयर दैट इन दिस बार मैग्नेट हेयर आर मोर आयरन फिलिंग्स बट इन दिस बार मैग्नेट देयर आर लेस आयरन फिलिंग्स. सो वी से दैट दिस इज स्ट्रॉन्ग मैग्नेट एंड दिस इज वीक मैग्नेट. नाउ मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स, वी कैन ड्रॉ मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स एट ए प्लेस विद द हेल्प ऑफ स्मॉल कंपास नीडल. सो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स ड्यू टू अर्थ आर यूनिफॉर्म. मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स एट ए प्लेस ड्यू टू अर्थ, दीज आर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स एट ए प्लेस ड्यू टू अर्थ. क्योंकि छोटा सा कोई अगर हम एक प्लेस लेंगे तो वहाँ पर ड्यू टू अर्थ मैग्नेटिक फील्ड सेम होगी. सो दिस इज रिप्रेजेंटेड बाई पैरेलल लाइन्स. नाउ फील्ड लाइन्स नियर ए स्मॉल बार मैग्नेट विल बी लाइक दिस. नाउ इफ यू कीप नॉर्थ पोल ऑफ बार मैग्नेट टूवर्ड्स नॉर्थ डायरेक्शन देन पैटर्न ऑफ फील्ड लाइन्स विल बी लाइक दिस एंड हेयर यू विल गेट टू पॉइंट ऑन इट्स इक्वेटोरियल लाइन वेयर मैग्नेटिक फील्ड इज जीरो. दीज आर कॉल्ड नल पॉइंट्स. दिस इज बिकॉज हेयर इज मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अर्थ एंड ड्यू टू मैग्नेट. सो ड्यू टू अर्थ एंड ड्यू टू मैग्नेट मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स आर अपोजिट टू ईच अदर. सो नेट फील्ड इज जीरो. नाउ इफ यू कीप साउथ पोल ऑफ मैग्नेट टूवर्ड्स नॉर्थ देन पैटर्न ऑफ फील्ड लाइन्स विल बी लाइक दिस. नाउ हेयर यू विल गेट नल पॉइंट इन एक्सियल पोजिशन बिकॉज एट दिस पॉइंट डायरेक्शन ऑफ फील्ड लाइन ड्यू टू मैग्नेट इज टूवर्ड्स एस एंड ड्यू टू अर्थ इज टूवर्ड्स नॉर्थ. सो नेट फील्ड इज जीरो वेयर मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अर्थ एंड ड्यू टू मैग्नेट आर इक्वल एंड अपोजिट देयर वी गेट नल पॉइंट्स. सो दिस क्रॉस रिप्रेजेंट्स नल पॉइंट. फिर से समझें कि इसमें मैग्नेटिक फील्ड क्यों जीरो है. क्योंकि अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है एंड ड्यू टू मैग्नेट फील्ड लाइन्स स्टार्ट फ्रॉम नॉर्थ पोल एंड टर्मिनेटेड साउथ पोल. आउटसाइड द मैग्नेट इनसाइड द मैग्नेट मैग्नेट दे आर फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ. सो एट दिस पॉइंट मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अर्थ एंड ड्यू टू मैग्नेट आर इक्वल एंड अपोजिट. सो देयर इज नेट देयर नट नेट फील्ड देयर इज जीरो नेट फील्ड देयर इज जीरो. सो वी गेट नल पॉइंट. प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स. मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स इमर्ज फ्रॉम नॉर्थ पोल एंड टर्मिनेट एट साउथ पोल आउटसाइड द मैग्नेट. सी इन दिस डायग्राम एंड दे ओरिजिनेट फ्रॉम साउथ पोल एंड टर्मिनेट एट नॉर्थ पोल इनसाइड द मैग्नेट. मैग्नेट के अंदर इनकी डायरेक्शन साउथ टू नॉर्थ होती है. सो दे फॉर्म ए क्लोज लूप. इन दिस वे मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स फॉर्म ए क्लोज लूप. इस मैग्नेट में नहीं क्लियर होगा कि क्यों फील्ड अंदर है, लेकिन इस क्वाइल से देखिए करंट कैरिंग क्वाइल में फील्ड लाइन्स नॉर्थ पोल से ऐसे बाहर निकल रही हैं एंड दे विल इंटर एट साउथ पोल एंड इन साइड दिस क्वाइल देयर इज ऑल्सो फील्ड. सी इन सोलेनाइड मैग्नेटिक फील्ड्स आर लाइन्स आर इमर्जिंग फ्रॉम नॉर्थ पोल एंड दे टर्मिनेट एट साउथ पोल एंड इन साइड दिस सोलेनाइड देयर डायरेक्शन इज फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ. Because we know very well that there is magnetic field inside the current carrying solenoid. So in this way magnetic field lines form a closed loop. Now if want to know the direction of magnetic field at any point, so we draw a tangent. The tangent to the field line at a given point represents the direction of field B at that point. जैसे इस point पे field line
फील्ड की डायरेक्शन क्या है, सो वी विल ड्रॉ ए टेंजेंट एट दिस पॉइंट ऑन दिस मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स. नाउ इफ नंबर ऑफ फील्ड लाइन्स आर लार्जर पासिंग थ्रू गिवेन एरिया देन मैग्नेटिक फील्ड इज सेट टू बी स्ट्रांग. जैसे इस मैग्नेट के पास मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग होगी, इससे दूर मैग्नेटिक फील्ड वीक होगी. बिकॉज हेयर फ्रॉम ए गिवेन एरिया नंबर ऑफ फील्ड लाइन्स पासिंग आर मोर एज कंपेयर टू हेयर. सो बी वन इज ग्रेटर देन बी टू. नाउ द मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स डू नॉट इंटरसेक्ट ईच अदर बिकॉज इफ देर डू सो देयर विल बी टू डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड विच इज नॉट पॉसिबल. सपोज फील्ड लाइन इंटरसेक्ट, सो एट दिस पॉइंट पी देर आर टू डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, सो दिस इज नॉट पॉसिबल. सो दिस डायग्राम इज रॉन्ग. सो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स कैन पास वेरी क्लोज टू ईच अदर बट दे कैन नॉट इंटरसेक्ट लाइक दिस. दिस इज पॉसिबल. सो इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू स्टॉप हेयर. थैंक्स. हैव ए नाइस डे.